हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टॉप स्मार्ट लीज। आज हम देखेंगे टॉप 5 बेस्ट विंडो एसी विद 1 टन कैपेसिटी कौन से इंडिया में अवेलेबल है। प्लीज इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और इनमें से कौन सा विंडो का 1 टन एसी वाला आपको पसंद आता है कमेंट में जरूर मेंशन कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नंबर 5 का हायर 1 टन 3 स्टार फिक्स्ड स्पीड साइड फ्लो विंडो एसी। इसमें आपको 3 स्टार एनर्जी रेटिंग मिल जाती है, कॉपर कंडेंसर कॉइल मिल जाएगी, R32 रेफ्रिजरेटर गैस मिलता है, माइक्रो एंटी बैक्टीरियल फिल्टर भी मिल जाएगा और इसमें आपको स्मॉल साइज रूम 110 स्क्वायर फीट तक के रूम के लिए सुटेबल और अच्छा विंडो एसी आपको ये मिल जाएगा। आपको एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी चाहे तो लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आपको बेस्ट ऑफर डिस्काउंट भी मिलेंगे। नंबर 4 पर लॉयड 1 टन 2 स्टार फिक्स्ड स्पीड विंडो एसी। इसमें आपको 2 स्टार एनर्जी रेटिंग मिल जाएगी, 100% इनर ग्रूड कॉपर ट्यूब्स मिल जाते हैं, ब्लू पिंस कॉइल्स मिल जाएगी, सेल्फ डायग्नोसिस फंक्शंस मिलते हैं और मीडियम साइज रूम मतलब और स्मॉल साइज 100 स्क्वायर फीट रूम के लिए एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी आपको ये मिल जाएगा। आपको एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी 1 टन कैपेसिटी चाहिए तो लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आपको बेस्ट ऑफर डिस्काउंट भी मिल जाएंगे। नंबर 3 पर हिताची प्रो 311 के यू डी केज प्लस विंडो एसी। इसमें आपको 3 स्टार एनर्जी रेटिंग मिल जाएगी, ऑटो क्लाइमेट टेक्नोलॉजी जैसे फीचर्स मिल जाएंगे, कॉपर कंडेंसर कॉइल मिलता है, ऑटो पावर सेव मोड, ऑटो रिस्टार्ट और ये 110 स्क्वायर फीट रूम के लिए एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी है। आपको एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी 1 टन कैपेसिटी चाहिए तो लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आपको ऑफर्स एंड डील्स भी मिलेंगे। नंबर 2 पर वोल्टास 1 टन 3 स्टार फिक्स्ड स्पीड विंडो एसी। इसमें आपको 3 स्टार एनर्जी रेटिंग मिल जाएगी, कॉपर कंडेंसर कॉइल मिलते हैं, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशंस मिल जाएंगे, R32 रेफ्रिजरेटर गैस मिल जाएगा, 110 स्क्वायर फीट मतलब स्मॉल रूम के लिए एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी है। आपको एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी चाहते लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ऑफर से डिस्काउंट नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। नंबर 1 पर ब्लू स्टार 1 टन 3 स्टार फिक्स्ड स्पीड विंडो एसी। इसमें आपको 3 स्टार एनर्जी रेटिंग मिल जाएगी, कॉपर कंडेंसर कॉइल मिलते हैं, R32 रेफ्रिजरेटर गैस भी मिल जाएगा, सेल्फ डायग्नोसिस जैसे एडवांस फीचर्स और स्मॉल रूम साइज के लिए 110 स्क्वायर फीट रूम के लिए एक अच्छा और बेहतरीन एसी का आपको विकल्प मिल जाएगा। आपको एक अच्छा और बेहतरीन विंडो एसी चाहिए 1 टन वाला तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे। इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड स्टे ट्यून फॉर नेक्स्ट वीडियोज।